الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا صدق الله مولانا العظيم. وائس آف ساؤتھ ایشیا کے اسٹوڈیو سے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں. میں ہوں آپ کا میزبان مولانا محمد سلطان. میرے آج کے بیان کا موضوع ہے تراویح کی فضیلت. اللہ رب العزت نے مسلمان کے لیے بھی ایک نظام چلایا ہے کہ اگر وہ شخص اپنے ٹائم سے جو اس کا متعین وقت ہے 8 گھنٹے یا 10 گھنٹے یا 12 گھنٹے اس سے کچھ وقت وہ اوپر لگاتا ہے, 2 گھنٹے اوپر لگا لے, 3 گھنٹے اوپر لگا لے, تو اس کو عرف عام میں اوور ٹائم کہا جاتا ہے. اس کو بدلہ ملتا ہے, الگ معاوضہ دیا جاتا ہے, یہ اس کی الگ ڈیوٹی ہوتی ہے, ایکسٹرا ڈیوٹی جس کو کہتے ہیں, اوور ٹائم جس کو کہتے ہیں. تو اس حساب سے اس کا انعام بھی دیا جاتا ہے. تو اسی طرح اللہ رب العزت نے مسلمانوں کے اوپر 5 نمازیں فرض کی ہے. یہ تو ہر حال میں ادا کرنی ہے. 7 سال کی عمر میں جبکہ بچہ چھوٹا ہوتا ہے اس پر نماز ابھی فرض نہیں ہے, لیکن شریعت نے یہ کہا ہے کہ اس بچے کو نماز سکھاؤ, اس کو نماز کی عادت ڈالو, آہستہ آہستہ اس کو نماز کی عادت ڈالیں, اس کو مصلی پہ کھڑا کریں, اس کو وضو کرنے کا طریقہ سکھائیں, اس کو نماز سکھائیں, اس کو رکعتوں کی تعداد سکھائیں, اس کو رکوع کرنے کا طریقہ سکھائیں, اس کو قومہ کرنے کا طریقہ سکھائیں, اس کو تکبیر تحریمہ کہنے کا طریقہ سکھائیں, اس کو سجدے کرنے کا طریقہ سکھائیں, اس کو دعائے قنوت پڑھنا سکھائیں, اس کو وتر پڑھنے کا طریقہ سکھائیں. تو یہ اس کو 7 سال کی عمر سے سکھانا شروع کر دیں. تو جب 7 سال سے اس کو نماز کی ترغیب دینا شروع کریں گے تو اس طرح کرتے کرتے جب وہ بلوغت کو پہنچے گا تو اس کی یہ عادت بن جائے گی, اس سے پھر کبھی نماز نہیں چھوٹ سکتی. اور فرمایا کہ جب 10 سال کے ہو جائیں تو اس وقت اگر وہ نماز نہ پڑھے تو ان کی سرزنش کریں, ان کو ہلکی پھلکی سزا دیں. فضربو فرمایا, جب وہ نماز نہ پڑھے تو فرمایا کہ فضربوہم وہم ابناء عشرن, جب 10 سال کے ہو جائیں تو ان کو نماز کا حکم کریں, اگر نہ پڑھے تو ہلکی پھلکی ان کی پٹائی کریں, حالانکہ ابھی ان پر فرض نہیں ہے. تو اس طرح کرتے کرتے جب بچہ بالغ ہوتا ہے
तो वो नमाज सीख चुका होता है, उसकी एक तबीयत बन चुकी होती है, फिर उससे नमाज कज़ा होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। वो माशरे का एक पक्का नमाजी होता है, एक पक्का मुसलमान होता है। हालात कुछ भी हो, जैसे कैसे हालात उस पर आए, उसकी नमाज पर आँच भी नहीं पड़ती, उसको कोई नमाज से नहीं रोक सकता। तो इस तरह पांच नमाजें दिन और रात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमान के ऊपर फ़र्ज की है, इसको तो हर हाल में पढ़ना है, किसी हाल में माफ़ नहीं है। अगर इंसान बीमार हो, जितने भी बीमार हो, लेकिन उसको नमाज छोड़ने की इजाज़त नहीं है। फरमाया कि खड़े होकर नहीं पढ़ सकते तो बैठ के पढ़ो, लेकिन नमाज नहीं छोड़नी। बैठ के भी नहीं पढ़ सकते, लेट के पढ़ो, लेट के भी नहीं पढ़ो, इशारे से पढ़े, लेकिन छोड़ना नहीं है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इतना बड़ा हुक्म कि किसी हाल में माफ़ नहीं है। अगर छूट जाए नमाज किसी वजह से, शदीद बीमारी की वजह से या कोई और वजह ऐसी लायक हो गई कि जिसकी वजह से नमाज फौत हो गई, या सोता रह गया इंसान, तो उसकी कज़ा लाजिम है, उसकी कज़ा हर हाल में करनी पड़ेगी। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मन नाम अन सलातिही औ नसिया फलयुसल्ली इज़ा ज़करहा। जब इंसान या सोता रह गया या वो अजान हो गई और वो किसी ऐसे काम में मसरूफ़ था कि उसको याद ही नहीं रहा, उससे नमाज का वक्त निकल गया, अब उसको याद आया, या सो रहा था एकदम उठा और देखा तो नमाज का वक्त निकल चुका है, तो फल युसल्ली इज़ा ज़करहा, फरमाया कि उसी वक्त पढ़ ले, वज़ू करके नमाज पढ़ ले, यही उस नमाज का वक्त है, छोड़े नहीं। आम तौर पर हमारे यहाँ ये बात मशहूर है कि जब नमाज का वक्त निकल गया तो अब कज़ा हो गई, अब नहीं पढ़ते। नमाज किसी हाल में नहीं छोड़नी चाहिए, किसी सूरत नहीं छोड़नी चाहिए, इसलिए कि रोज़े क़यामत नमाजों के बारे में सवाल होगा। अगर नमाजों के अंदर कोताही रही तो बकिया अमाल भी दुरुस्त नहीं निकलेंगे, और अगर नमाज दुरुस्त निकल आई, नमाज ठीक निकल आई, नमाजें पूरी निकल आई, तो बकिया अमाल भी पूरे होंगे। तो अर्ज करना था कि फ़र्ज नमाज तो फ़र्ज है, उसको तो हर हाल में पढ़ना है, उसके साथ जो सुन्नतें हैं उन सुन्नतों का भी बड़ा मकाम है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो दिन रात में 12 रकातें नमाज पढ़ेगा, अल्लाह ताला कयामत में यानी जन्नत में उसके लिए एक महल बनाएंगे। वो 12 रकातें क्या हैं? वो जो सुन्नतें हैं, दो फजर की नमाज से पहले जो दो रकात सुन्नतें हैं, उनका कितना बड़ा मकाम है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, रकाता अल्फजरी खैरुम मिन दुनिया व मा फीहा। दुनिया और उसके अंदर जो कुछ है उससे बढ़कर इन दो रकातों का मकाम है, ये उनसे बहुत ज़्यादा बेहतर है। जो दो रकात फजर की सुन्नतें पढ़ता है उसके लिए कितना बड़ा एज़ाज़ है कि फरमाया कि दुनिया और उसके अंदर जो कुछ है उससे बेहतर है ये दो रकात। तो ये दो रकातें फजर की फर्ज नमाज से पहले जो दो सुन्नतें होती हैं, दो ये हो गई, और चार सुन्नतें जोहर की नमाज से पहले जो हैं वो भी सुन्नत मौक़दा हैं, और दो सुन्नतें जोहर की नमाज फ़र्ज से जो बाद में पढ़ी जाती हैं, तो दो वो सुन्नतें हो गई, दो फजर की सुन्नतें और छः जोहर की हो गई, ये हो गई 8, और दो मगरिब की, मगरिब की फ़र्ज नमाज के बाद जो दो सुन्नतें हैं वो आदमी पढ़े तो 10 हो गई, और दो इशा की जो फ़र्ज़ और वितर के दरमियान पढ़ी जाती हैं तो ये 12 रकातें हो गई तकरीबन। तो ये 12 रकातों के मुतालिक फरमाया कि जो शख्स इनका एहतमाम करेगा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जन्नत में उसको
एक महल बना के अता फरमाएंगे। और रोज़ाना जब इंसान पढ़ता है, ये एक दिन का नहीं है कि एक ही दिन महल बन के छोड़ दिया, रोज़ाना जब इंसान ये 12 रकातें पढ़ता है तो रोज़ाना उसके लिए जन्नत में एक महल तैयार किया जाता है। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि इस इंसान की जन्नत कितनी बड़ी होगी कि अल्लाह रब्बुल उसको इतने बड़े इनामात अता फरमाते। और रमज़ान मुबारक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फिर एक और ऑफ़र अता फरमा दी, जिसको तरावी कहते हैं। 20 रकात तरावी कोई मामूली चीज़ नहीं है। रमज़ान मुबारक में नफिल का सवाब फ़र्ज के दर्जे पर होता है। ये 20 रकात तो सुन्नत मौकदा है, लेकिन ये आम दिनों के मुकाबले में फ़र्ज का दर्जा रखती है। जैसे 20 रकात फ़र्ज आदमी पढ़े आम दिनों में, रमज़ान के अलावा के दिनों में आदमी पढ़े तो ऐसा है जैसे उसने 20 फ़र्ज पढ़ लिए। और ये अल्लाह के क़ुर्ब का ज़रिया है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मन साम रमज़ानन ईमानन वहतिसाबन गुफिर लहु मा तकद्दम मिन ज़म्बी। जिसने रमज़ान के महीने का रोज़ा रखा ईमान के साथ और यकीन के साथ, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके माकबल गुज़रे हुए जितने गुनाह हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त माफ़ फरमा देते हैं। और दूसरी हदीस में फरमाया कि मन काम रमज़ाना ईमानन वहतिसाबन गुफिर लहु मा तकद्दम मिन ज़म्बी। जो रमज़ान मुबारक में रात को क़याम करता रहा, इससे मुराद सलातुल लैल यानी तरावी है, तो फरमाया कि उसके पिछले गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। तो कितनी बड़ी सआदत की बात है। तरावी कोई मामूली दर्जा नहीं रखती, इसके अंदर 20 रकात हैं और 40 सजदे हैं। तो गोया रोज़ाना ये एक्स्ट्रा रमज़ान मुबारक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसको एक एज़ाज़ अता फरमाया है, जो कि इस इंसान नमाज के अंदर सजदे की हालत में अल्लाह ताला के सबसे ज़्यादा करीब होता है। तो गोया तरावी के अंदर वो 40 मरतबा अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करता है, कोई मामूली बात नहीं है। और उसके अंदर कुरान करीम आदमी सुनता है, सुनाता है, उसके सुनने का सवाब, उसके सुनाने का सवाब। तो जिस तरह 30 रमज़ान हैं, 30 रोज़े हैं, इसी तरह 30 तरावी है, पूरी 30 तरावी पढ़े। बस औकात लोग 3 दिन का ख़त्म कुरान कर लेते हैं, 3 दिन तरावी पढ़ी, या 5 दिन पढ़ी, या 10 दिन में ख़त्म करके बस फारिग। नहीं, जिस तरह 30 रोज़े हैं इसी तरह 30 तरावी है, इसको तर्क नहीं करना चाहिए। ये सुन्नत मौक्कदा है, इनके पढ़ने का अहतमाम हो। इसके पढ़ने से अल्लाह का क़ुर्ब नसीब होता है, अल्लाह की रज़ा नसीब होती है। ये इस उम्मत की खसूसियत है, पहली उम्मतों में ये नहीं थी। पहली उम्मतों को तरावी की सआदत नहीं मिली, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को ये सआदत अता फरमाई। आम दिनों में आदमी इतनी नमाजें नहीं पढ़ सकता, लेकिन रमज़ान मुबारक में चूँकि इज्तिमाई तौर पर होती है तो इंसान उससे उकताता नहीं है, थकता नहीं है। जब इंसान कुरान सुनता है तो कुरान का तो ये मौजज़ा है कि कुरान को जितना पढ़ा जाए उससे इंसान उकताता नहीं है, जितना पढ़े और पढ़ने का दिल करता है। ये कुरान का मौजज़ा है। बकिया कोई किताब आदमी एक मरतबा पढ़ ले, दो मरतबा पढ़ ले, 3 मरतबा पढ़ ले, आखिर वो उससे उकता जाता है, बोर हो जाता है, फिर उसका पढ़ने का दिल नहीं करता। लेकिन कुरान करीम ऐसी किताब है कि इसको जितना पढ़े हर बार अलग मज़ा आता है इंसान को पढ़ने का। और जब इंसान इसको खूबसूरत आवाज़ में पढ़े और मज़े ले लेकर पढ़े तो कितना मज़ा आता है।
आदमी जब इबादत करता है तो उसकी रूह को ग़िज़ा मिलती है, उसकी रूह ज़िंदा होती है, तरोताज़ा होती है। और जब वो इबादत नहीं करता, नमाज नहीं पढ़ता, तिलावत नहीं करता, ज़िक्र नहीं करता, तो उसकी रूह मुरझा जाती है, बीमार पड़ जाती है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन बातों पर अमल की तौफीक अता फ़रमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।